तुम मुझे नहीं जानते योगी। मेरा नाम सुनकर पुतिन का भी बंद हो जाता है साउंड। मुझे जल्दी यहाँ से निकालो, नहीं तो तुम्हारे टकले पर बना दूंगा फुटबॉल ग्राउंड, अंडरस्टैंड। पिछवाड़े में हागल नहीं और सुअर को न्योता रे। तुझे ढोलक बनाकर ऐसा पादा निशा बजाऊंगा कि त्योहार पादा निकल जाएगा रे ससुरा। इसके लिए तो बाबा का बुलडोजर ही काफी है पुतिन जी। सुन बे चोमू, हम वो कूलर वाले बाबा हैं जो अच्छे अच्छों की गर्मी निकाल कर मई जून में भी शिमला वाला फील करा देते हैं। समझा बे हरामखोर।